वहाँ कुछ बात थोड़ी करनी है बस। आज बहुत दिन बाद भाई शिफ्ट करम बड़ा टायर सारे लंबे जा रहे टायर फट जा रहे। अरे छाती फटा गई सिटी वाला ही। अरे भाई लड्डू निकाल पहले आया ना तो देख रहा हूँ गाड़ी के अंदर पूरा चमक रही है गाड़ी। हाँ भाई तो गर्मी ने मार रखा हो भाई ऊपर से मैं गाड़ी ने मार रखा हो भाई। गाड़ी में कैसी दिलो सारे टायर फटी जाना है। एक टायर मतलब गाड़ी लेंगे दिल्ली जा रहे भाई आज हम तो टायर फट गया तो भाई दिमाग खराब हुआ है। दिमाग खराब हुआ बस टायर ही नहीं डलवा रहा हूँ भाई पुराने डलवाने ना आया पर अब कोई दुकान है मैं शोरूम में क्या आयु एम आर एफ पे यहाँ 2 नए टायर डलवा दूँ 2 बार डलवा लेंगे क्योंकि 2 तो नए हो यार भाई। टायर बहुत महंगे भाई कहीं ना टायर बता 5400 रुपये एक टायर बता और 500 रुपये का लाया मतलब बैलेंसिंग होगी सी एम बिगाड़ के बहुत तगड़ा भाई। गोल्ड किया पसीना हो रहा है भाई तुम भाई देखो पसीना तगड़ा रहा। ले भाई टायर आ गया बहुत केयर लग रहे हैं भाई कभी देखी ना नहीं टायर वर्मा का टुकड़ा वर्मा खाना सारे बच्चों की करता है ये होंगे वैगनर के टायर सेंट्रो वैगनर के सेम ही होंगे लेकिन भाई ट्यूब निकाल देना है ना वो काम आ जाएगी यार। स्पीड में रेस लगेगी अब देख अच्छा चलता है गिरदा क्या सही मेरा मेरा मैं तो करवाई ना तो गाड़ी में भी क्या हो रहा है ना इसमें चला के रहेगा गाड़ी मजा आ जाएगा तो स्टेरिंग वाली और दिक्कत खत्म हो रहा है ना मतलब और मजा आ जाता है तो गाड़ी सेट हो जाएगी। क्या चीज़ क्या कह रहे हैं पानी बता दूँगा खुद ही पी लेंगे अब तो मम्मी गिरा पे लाओगे। हमारी गाड़ी आ चुकी है भाई अलाइनमेंट के लिए देख रहे हैं बस सस्पेंशन ठीक होगा ना तो अलाइनमेंट करेंगे मना करके व्हील कौन सा लगवाया था कहाँ पड़े हैं कि अब भाई उम्मीद घर में ठीक ही हूँ बस लगना था ठीक होंगे गाड़ी में गड्ढा गड्ढा कुछ ना देखे बढ़ती है गाड़ी वो उठा दी गाड़ी में तो मैं गेट दिन में मैं जगह खराब कर दूँगा गिर जाऊँ भाई गाड़ी कभी कभी यार इनको तो बताना भाई उन्हें पता जा रहा है दे भाई गाड़ी क्या काम करवा के लाए हैं क्या चेक कर रहा है ले कम निकल गई भाई अरे ना हो रही मना कर दी भैया ना कम ही काट दी भाई हम तो क्या हो गया भाई क्या हो गया ठीक है तुम कल निकाल लो भाई वर्मा ये नहीं करें कुछ भी
भाई दिमाग खराब है। स्टीयरिंग तो आवाज आ रही है, स्टीयरिंग की आवाज आ रही है। सही क्या मेरी समस्या आ रहा है। क्या सीन है? कोई फायदा ना भाई, ये तो कह रहे हैं अलाइनमेंट होएगी ना यार, हमें मैकेनिक दिखाना पड़ेगा पहले ही। लग रहा है जो कुछ कुछ है ना तो कट के जीते हैं भाई। अब पहले कहीं जाम है तब जाकर कुछ होएगा, वरना होएगी अलाइनमेंट भाई कुछ भी। भाई खर्चा करके ना, और ये क्या दे रहा है भाई, बना लेना स्नैप बना गाने वाने के भाई, गाने लगा देंगे बाद के अंदर। कैसे पता लग रहा है गाना इसकी बनानी थी भाई। भाई हमारी गाड़ी शिफ्ट की बढ़िया है। ये देखो ये करोड़ गाड़ी में डोल ली है, देखो दिख रही है, देखो भाई सीट वगैरह पड़ा पूरा यार। हर चीज गाड़ी को तैरना कर चले तो बढ़िया, कोई दिक्कत ना हो। भाई लेके जा रहा हूँ, लेके जा रहा हूँ भाई। पता क्या ये मेरे को दिक्कत आई होगी एजेंसी बहुत मारने से कहते हैं भैया तो फर्क पड़ेगा। इंश्योरेंस कर रहा होता है ना वो वाला, कैसे रोड वाला, रोड असिस्टेंट वाला। आर एस कहना उन्हें, आर ए कहना, आर ए कुछ ऐसे सीन है भाई, तो इनको तगड़ा रहे भाई ना। नहीं भाई नई गाड़ी में चार था शुरू में ही, तो करा दें पहले को, और चार कितने कम मिले हैं। मैं वो देखो जिंदगी में वो देखने रोल्स रॉयस साढ़े देख ही ना अब तक मैंने एग्जैक्ट सीन बन जाएगा। तो उसके भाव चढ़ जाएंगे कैसे कि जब तुझे पता फिर वो रेट वेट में ऐसे करेगा बातचीत कम ये तो है। ये देखिए खड़ी 20 नहीं, ये तो बड़ी दिखाई नहीं रही तो भाई। ये कौन सी मैगना है, कौन सी सही कह रहा है, ये गाड़ी दिखाई नहीं रहा वो, देख साफ पड़ी अंदर से। स्पोर्ट्स इतने ऊंचे मॉडल नहीं लेना भाई, मैं तो हमारा काम 15-16 का, 15-17 14 का भी काम नहीं है हमारा। हमारा लोन तो पूरे ऑल ओवर इंडिया कहीं का भी हो जाता होगा ना। 8-25 वो ले लो भाई, वैसे ये क्या वो जो छोटा मोटा काम सर्विस करा दूंगा। छोटा मोटा काम ना भाई मैं